दोस्तों एशिया कप 2023 का फाइनल भारत और श्रीलंका के बीच 17 सितंबर को कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम में होने वाला है। इस मैच में मौसम का मिजाज गड़बड़ हुआ तो फैंस को घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस मैच के लिए 18 सितंबर रिजर्व डे रहेगा। यदि रिजर्व डे को भी मौसम बेईमान हुआ तो क्या होगा, कौन बनेगा विजेता? दोस्तों यदि रिजर्व डे पर भी बारिश होती है तो भारत और श्रीलंका दोनों को संयुक्त विजेता घोषित किया जाएगा। सन 2002 की चैंपियंस ट्रॉफी फाइनल का मैच भारत और श्रीलंका के बीच होना था, पर बारिश की वजह से इसको रद्द करना पड़ गया। तब भारत और श्रीलंका को संयुक्त विजेता घोषित किया गया था।